like and subscribe my channel and hit the bell icon। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये हमारा किचन और यहाँ पे बज्जो आज बना रही हैं चिकन के लिवर की कढ़ाई। तो बज्जो अब आपको जो इतनी मज़े की होती है कि मैं क्या ही बताऊँ। तो अब बज्जो आपको इंग्रेडिएंट्स बताएंगी। चलो बज्जो आ जाए। नहीं तो चिकन लेवर कढ़ाई के लिए जो हमें चाहिए, 1 पाव चिकन का लेवर ले लिया है हमने। 1 बड़ी प्याज है, उसे हमने बारीक काट लिया है स्लाइस में। 3 टमाटर हैं जिनको हमने स्लाइस कर लिया है। 4 से 5 हरी मिर्चें हैं जो हमने काट ली हैं। 1 प्याली हरा धनिया हमें चाहिए। जो मसाले हैं उसमें हमें चाहिए 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन, 1 से 1.5 टीस्पून हमें जो है काली मिर्च चाहिए। साबुत गरम मसाले में हमें 1 बड़ी इलायची, 4-5 लौंगे, 4-5 काली मिर्चें और 1 छोटा दालचीनी का पीस चाहिए। 1 टीस्पून हमने 1 टीस्पून हमने हल्दी ले ली है और 1 टीस्पून ही हमने लाल मिर्च ले ली है। नमक अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट, वैसे हमने इसमें 2 टीस्पून भर के लिए है। क्या होगा, 1/2 प्याली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, तो चलें स्टार्ट करते हैं। ये हमने 1 प्याज जो काटा था वो इसमें डाल दिया। जैसे ही प्याज सॉफ्ट हो जाएगी तो हम इसमें 3 टमाटर शामिल कर देंगे और अब हम इसे 2 से 5 मिनट के लिए ढक देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 5 मिनट हो गए हैं, अब हमने ढक्कन हटा दिया है। इसमें हम डाल देंगे लेवर, इसमें डाल देंगे 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन और इसे भूनेंगे हम सारे मसाले एक साथ डाल के। ये 1 टीस्पून लाल मिर्च, 1 टीस्पून हल्दी, साबित गरम मसाला दिख रहा है परी? जी दिख रहा है बज्जो। और ये नमक। ये देखें, हमने इसे 10 मिनट हो गए, हमने इसे भून लिया है अच्छे तरीके से। जब ये मसाला भुन जाएगा, देखें टमाटर भी बिल्कुल इसमें से ख़त्म हो गए हैं। अब इसके अंदर हम हरा धनिया कटा हुआ 1 प्याली जो हमारा था वो, पिसी हुई काली मिर्च 1 टीस्पून, 4 से 5 जो हमने हरी मिर्चें काटी थी ये मज़े की बेहद चटपटी कढ़ाई बनेगी। और बस ये डालकर हम मिक्स कर देंगे। ये देखें, ये हमारी जो है कढ़ाई बिल्कुल डन है। बस अब हम इसे 2 से 3 मिनट के लिए दम लगा रहे हैं। परी दिखाइए। और बस फिर हम इसे डिश आउट करेंगे। ये हमारा रेडी है, हमारी कढ़ाई रेडी है। ये बहुत ही मज़े की कढ़ाई है। आप इसे रोटी के साथ सर्व कीजिए, सुबह नाश्ते में पराठे के साथ। ये बहुत ही ज़्यादा यमी लगती है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल के आइकॉन पर क्लिक भी कीजिएगा।